अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ मियाँ ज़ाहिद और आप देख रहे हैं मियाँ बर्ड्स भावलपुर। अच्छा व्यूवर्स, ये एक मेरा ना पहाड़ी का बच्चा है। कल सुबह मैंने देखा तकरीबन जो है 3 बच्चे निकले हुए थे, एक अंडा भी रहता था। तो शाम को मैंने देखा वो एक बच्चा जो है वो भी निकल आया है, लेकिन वो छोटा था। पता नहीं कि रात को पेरेंट्स ने फीड नहीं कराई कि क्या मसला बना है, लेकिन सब सुबह मैंने जब जाके देखा ना, तो ये वाला बच्चा जो है एक साइड पे पड़ा हुआ था, बिल्कुल ठंडा हुआ पड़ा था। अच्छा, मैंने देखा, मैंने कहा शायद मर गया है, तो मैंने उसे उठा लिया। मैंने कहा भाई को दिखाऊंगा, लेकिन जैसे मैंने हाथ में उठाया ना, तो मैंने देखा थोड़ा सा ऐसे मुंह इसने हिलाया है, तो मुझे पता चला। मैंने कहा ये ज़िंदा है। तो उस वक्त इसे मैं उनके नीचे तो रख नहीं सकता था, क्योंकि वो पहले भी इसे नीचे नहीं बिठा रहे थे, क्योंकि ये बिल्कुल मरा हुआ लग रहा था। तो मैं जल्दी से इसे ले आया हूँ नीचे। मेरे पास ब्रूडर पड़ा हुआ था, उसमें मैंने इसे रख दिया है। और ये 5 मिनट तक तो बिल्कुल जो है ना हिल भी नहीं रहा था, यानी बस थोड़ा थोड़ा जो है ना इसका मुंह जो है वो थोड़ा तो हिला रहा था। तो 5 मिनट के बाद ना मैंने इसे सबसे पहले इसे दिया ओरेक्स का पानी, ORS का, यानी वो अंदर से सफाई सफाई कर देता है। तो मैंने वीडियो भी बना लिया। मैंने कहा व्यूअर्स से शेयर करूँगा, किसी के पास ऐसा इशू आ जाता है तो वो परेशान ना हो, वो देख लेंगे ना, उनको पता चल जाएगा। सबसे पहले मैंने इसे ORS का पानी पिलाया है, और जैसे ही उसका पोट खाली हुआ ना, तो फिर मैंने सीरीलैक लेके बिल्कुल पतला पतला पानी की तरह बना के ना, वो मैंने इसे दिया है। तकरीबन वो भी घंटा 2 घंटे के अंदर अंदर ना वो ख़त्म हो गया है। और सीरीलैक जब भी आपने देना है ना, तो इसे नीम गर्म करके, पानी जब बनाना है ना, पानी डालना इसमें नीम गर्म पानी हो, उसमें जो है फीड वगैरह या सीरीलैक बना के हमेशा देना है अपने। इसी तरह तकरीबन 2-2 घंटे के वक्फे के बाद ना, जैसे ही मैं देखता कि उसका पोट खाली हो गया है, तो फिर मैं उसे दूसरी फीड बना के दे देता। इसी तरह ये जो है ना तकरीबन शाम तक ब्रूडर के अंदर ही रहा है। तो शाम को मैंने ना एक और पेयर मेरे पास बैठा हुआ था पहाड़ी का, तो उसने अंडे फर्टाइल नहीं किए, उसके अंडे अनफर्टाइल थे। तो मैंने वो अंडे उठा लिए और इस बच्चे को मैंने उनके नीचे रख दिया। तो अब माशाल्लाह आप देखें, यानी कि मैंने देखा ना एक्टिव हो गया है, तो शाम को मैंने उनके नीचे रख दिया। तो अब माशाल्लाह जो है वो फीड भी करा रहे हैं इसे। अब देखें इसका पोट माशाल्लाह भरा हुआ है, फीड भी करा रहे हैं और माशाल्लाह अच्छा पाल रहे हैं। अच्छा, जब भी बच्चे निकल रहे हो ना, तो आपने बार बार थोड़ी थोड़ी देर बाद देखते रहना है कि कितने बच्चे निकल आए हैं और वो फीड ले रहे हैं कि नहीं ले रहे। क्योंकि जो होते हैं ना तकरीबन 1-2 दिन स्टार्ट में, इनमें ये मुश्किल बन जाती है। यानी वो जो बड़े हो जाते हैं वो तो फीड लेते रहते हैं, लेकिन वो बाद में निकलते हैं ना, वो फीड नहीं ले पाते, तो वो मर जाते हैं। तो इसके लिए हमें इनको कोशिश करनी चाहिए कि बार बार देखते रहें कि कोई फीड ले रहा है नहीं ले रहा। ये भी ख़ासकर जब हम नया पेड़ लेके आते हैं ना, हमें पता नहीं होता कि ये कैसे पालते हैं, अच्छा पालते हैं या सही नहीं पालते हैं। क्योंकि जो हमारे पास पुराने होते हैं उनको तो हमें पता होता है। अक्सर ये जो है ना इशू आता है, जब हम नया पेड़ लेते हैं ना, हमें इसका पता नहीं होता कि इसकी हैबिट्स वगैरह कैसी हैं। अभी एक मेरा पहाड़ी का पेड़ है, तो वो अंडा भी फर्टाइल करता है, बच्चे भी निकलता है, लेकिन बच्चे जैसे निकलते हैं ना, तो उनको मार देता है। अभी मैंने इससे ब्रीड ली है, पहला बच्चा निकला है, उन्होंने मार दिया है। तो फिर मैंने वो अंडे उठा के ना दूसरे पेड़ के नीचे रख दिया। माशाल्लाह उनके बच्चे पल गए हैं। एक और मेरे पास पेयर है देसी का, ग्रीन रिंग नेक का,
तो वो तो इतना ज़ालिम है ना, वो भी अंडे फर्टाइल करता है, बच्चे भी निकालता है। जैसे जैसे बच्चे निकलते आते हैं ना, तो वो खा जाता है। अच्छा, अब आप सोच रहे होंगे कि वो जो बच्चे खा जाता है अच्छा नहीं है, तो आप उसे सेल कर दें। लेकिन वो पता है मैं क्यों सेल नहीं कर रहा? उसमें एक ख़ास बात ये है कि वो हर बार 6 अंडे देते हैं। 6 अंडे देते हैं और 6 के 6 ही फर्टाइल करते हैं, और साल में 2 क्लच देते हैं मुझे। तो बस मुझे इनका पता है कि ये जो है ना, बच्चे पालने में अच्छे नहीं हैं। जैसे ही वो बच्चे निकलने के करीब होते हैं, तकरीबन 2-3 दिन पहले मैं उन्हें उठा लेता हूँ, अंडों को उठा के किसी और पैर के नीचे रख देता हूँ। अच्छा, ये देखें, ये वही बच्चा है। इनके ना वीडियो वगैरह बना के मैंने सेव कर ली थी। अब देखें अब क्या कंडीशन है उनकी। ये मैंने ना तो पैर के नीचे रख दिया था। अब माशाल्लाह फीड वगैरह भी बहुत अच्छे से ले रहा है। अब तो माशाल्लाह पर वगैरह भी निकलने के करीब है। ये देखें, फीमेल एग्रेसिव हो रही है। वो बार बार कोशिश कर रही है बच्चे के पास आने के लिए ना। अच्छा, अब ये देखें, अगर उस दिन मैं टाइम पे ना जाता, तकरीबन कोई आधा घंटा और ना जाता ना, तो ये मर जाता बिल्कुल ही। तो इसलिए बार बार देखते रहना चाहिए कि कौन सा बच्चा फीड ले रहा है, कौन नहीं ले रहा। तो उसे जो है वाजुकात नहीं ले रहे होते ना, आपके पास और पेयर नहीं है, तो उसे खुद फीड करा दें। सीरियलैक है, सीरियलैक दे दें, कोई फीड वगैरह मंगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो होते 1-2 दिन ही है मुश्किल। जैसे ही वो पेरेंट्स से फीड लेना शुरू कर देते हैं ना, तो फिर ज़रूरत नहीं होती किसी चीज़ की भी। फिर ये माशाल्लाह खुद ही पाल लेते हैं। बस कोशिश यही करें कि पेरेंट्स वगैरह के पास बार बार कभी मटर डाल दें, कभी सेब डाल दें, कभी अमरूद डाल दें, यानी हर वक्त कोई ना कोई चीज़ इनके पास पड़ी रहे, ताकि वो वहाँ से खाएं और खा के इनको आके पेट भर के खिला दें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़। टेक केयर।